हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो गाइज़, आप लोग बहुत बार मतलब बोलते हो कि रियल कफिंग करो, रियल कफिंग करो। तो आज रियल कफिंग करने वाले हैं हम। तो गाइज़, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास का जो बेल आइकन है इसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। तो रेडी करते हैं, ठीक है? मतलब स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मुझे खांसी आ रहा है, तो चलिए गाइस। तो गाइस, रियल कफिंग का फर्स्ट एक मतलब पार्ट आया था। अब सेकंड पार्ट मतलब कि टू। तो टू भी मैं लेके आई हूँ आप लोगों के सामने। आई होप कि आई होप कि आप लोगों को पसंद आया होगा। और वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास ही रह जाओ। तो चलिए, आज का ये छोटा सा वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं कल कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।